जुग जुग ट्रेन आ चुकी है। और देखो हमारे पास कितना सारा एनिमल है। ये देखो हमारे ट्रेन आ चुकी है और हमारे पास बहुत सारा एनिमल है। देखते हैं शुरू से कौन आता है। ओ ये तो एलिफेंट है। एलिफेंट बहुत खतरनाक होता है, उसके पास मत जाना ज्यादा। ले जाएगा गाड़ी के अंदर। दूसरा कौन है? हमारे जंगल का राजा। वो कौन है? लेपर्ड। लेपर्ड बहुत खतरनाक होता है। हमारा जंगल का राजा है। दूसरा कौन है? और बहुत अच्छा होता है और बहुत जोर से दौड़ाता भी है और दुलाता भी मारता है सबको। ये जाएगा गाड़ी के अंदर। दूसरा कौन है? ओ बेबी हॉर्स। जाओ जाओ हमें मार के बच जाओ। ये भी जाएगा गाड़ी के अंदर। दूसरा कौन है? ओ एक और हॉर्स। ये है डैडी हॉर्स। ये बहुत सारा घास खाता है। हमारा पहला ट्रैक फुल हो चुका है। देखते हैं आगे क्या है। डोंकी। डोंकी बहुत अच्छा होता है और बहुत प्यारा भी। उसको ज्यादा अच्छा लगता है कैरेट। कैरेट खाने पर उसे बहुत शक्ति होता है। बेबी ओ ये तो छोटा रूम की है। जाओ जाओ हमने माँ के पास जाओ। और बहुत जोर से डुलाती भी मारता है। देखते कौन सा आता है। शीप बहुत अच्छा होता है, हमें बहुत ऊल भी देता है। ऊल देने से हमको बहुत गरम महसूस होता है। हम उसको गरम पे और ठंड पे पहने जा सकते हैं। हाँ दोस्तों हमारा ये ट्रक फुल हो चुका है। देखते तीसरा कौन है। ये तो एक गोट है। ये देखो गोट तो बहुत प्यारा है। और ये जाएगा गाड़ी के अंदर। दूसरा कौन है? देखते तो बेबी गोट। जाओ जाओ तो अपने माँ के पास जाओ। देखते आगे क्या है। ओ काऊ। काऊ बहुत अच्छा होता है, हमें दूध भी देता है। हम वो दूध हम पीते हैं। देख ले दूसरा कौन है। बेबी काऊ। जाओ जाओ अपने माँ के पास। देखते दूसरा कौन है। वाओ कितना यूरो काऊ है। ये भी हमने डैडी की तरह ही हुआ है, जैसे हमारा डैडी होता है। जाओ जाओ ट्रक पर। देखते दूसरा कौन है। ओ ये तो बेबी काऊ है। ये तो बहुत अच्छा होता है। जाओ जाओ अपने माँ के पास। देखो दोस्तों हमारा ये ट्रक फुल हो चुका है। देखते आगे क्या है। वाव ये तो डक है, वाइट डक। ये पानी पे रहता है और वो अंडे देता है। और वो अंडे से बच्चे निकलते हैं। जा जा ट्रक पे। देख ले आगे क्या है। वाह ये तो बहुत अच्छा डक है। वाह वाह क्यूट भी है। देखते टूटला कौन सा है। देखते आगे क्या है। ओ ये तो और एक डक है। जाओ ट्रक पे। बेबी डक। जाओ जाओ अपनी फैमिली के पास।
देखो हमारा छोटा ट्रक फुल हो चुका है। और ये क्या है? ये तो हेन है। हेन बहुत अच्छा होता है और अंडे भी देता है। अंडे हम पका भी खा सकते हैं और खा सकते हैं। देखते हैं दूसरा कौन सा है। ये तो रोस्टर है। ये देखो एक और रोस्टर। एक ही ट्रिपल है पर ये ट्रिपल लाता है। तो पापा बहुत चिल्लाता है। बाय बाय दोस्तों, हमारा ट्रेन चल रही है। बाय बाय। देखो हमारा बहुत सारा एनिमल के साथ ट्रक भी फुल हो चुका है। चलो चलो, ट्रेन चल रही है। ट्रेन अभी छोड़ने वाली है। सिग्नल भी दे चुका है। चलो, मैं आपसे फिर मिलूंगा। लाइक और शेयर करो और कमेंट में अपना नाम लिखना। आप कौन से स्कूल पे पढ़ते हो वो भी लिखना है। बाय बाय।